मौत मामले में सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। बड़ी लापरवाही बच्चों की मौत का कारण बनी है। बायोप्सी रिपोर्ट के बाद भी डॉक्टर प्रवीण सोनी कोल्ड ड्रिफ्ट प्रेस्क्राइब करता रहा। कोल्ड ड्रिफ्ट को प्रेस्क्राइब करता रहा था डॉक्टर जिसका नाम है प्रवीण सोनी। तो ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं और बड़ी खबर आ रही छिंदवाड़ा से, जहां बड़ी लापरवाही को बच्चों की मौत की वजह बताया जा रहा है। एक तो कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप में जो 48.6% DEG डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला है, वो तो एक वजह बताई ही जा रही है। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि जब बच्चों की मौत हो रही थी, बायोप्सी की रिपोर्ट आ गई थी और रिपोर्ट में साफ था कि किडनी फेलियर से मौत हो रही है और उसमें DEG हो सकता है। उसके बावजूद डॉक्टर प्रवीण सोनी कोल्ड ड्रिफ्ट बच्चों को लगातार प्रेस्क्राइब करता रहा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत का मामला, सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव ने एक बड़ी बैठक बुलाई है। ये बड़ी खबर आ रही है। बड़ी बैठक में सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य सचिवों और ड्रग कंट्रोलर्स शामिल होंगे। शाम 4 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक होगी। बैठक का मुख्य एजेंडा कफ सिरप के समझदारी पूर्ण उपयोग पर चर्चा है। दवाओं की गुणवत्ता सुनिश्चित करने और दवा सुरक्षा और गुणवत्ता नियंत्रण पर केंद्र अब इस पर ध्यान दे रहा है और इस पर संवेदनशील है और इसीलिए शाम को 4 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से ये बैठक बुलाई गई है। तो बैठक का क्या एजेंडा है, बैठक में क्या रहेगा, हम आपको बता रहे हैं और बताएंगे भी आगे। लेकिन फिलहाल जो इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है वो ये है कि अब सेंटर ने एक बैठक बुलाई है और बताया जा रहा है कि केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव ने यह बड़ी बैठक बुलाई है। बैठक में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य सचिवों और ड्रग कंट्रोलर्स को शामिल होने को कहा गया है। अनिवार्य रूप से शामिल होना होगा। शाम 4 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक बुलाई गई है। पल्लव मिश्रा मेरे सहयोगी इस वक्त इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पल्लव, सेंटर अब सेंसिटिव है, सीरियस है, 4 बजे बैठक है, एजेंडा क्या है? देखिए, जिस प्रकार से मध्य प्रदेश राजस्थान में कफ सिरप के मामले सामने आए हैं कि उसको पीने से बच्चों की मौत हुई, उसके बाद से केंद्र सरकार पूरी तरह से अलर्ट हो गई और सरकार अब दवाओं गुणवत्ता और सुरक्षा को लेकर सख्त कदम उठाने की तैयारी में। और इसी के तहत आज शाम 4 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है एक बड़ी बैठक होगी और ये बैठक जो है केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव पुण्य सलिला श्रीवास्तव की अध्यक्षता में होगी, जिसमें तमाम जो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के मुख्य सचिव से लेके स्वास्थ्य सचिव, प्रिंसिपल सेक्रेटरी और राज्यों के ड्रग कंट्रोलर के अलावा केंद्रीय जो ड्रग कंट्रोलर हैं उनको इस बैठक में बुलाया गया है। इस बैठक का जो मुख्य एजेंडा है वो साफ तौर पे ये है कि जो देश भर में कफ सिरप बिक रही है उसका सही प्रकार से इस्तेमाल किया जाए। इसके अलावा उनकी गुणवत्ता को लेकर किसी भी प्रकार का समझौता न किया जाए। इसके अलावा जो दवाओं के निर्माण के मानक हैं उस पर जो है गहन चर्चा की जाएगी। साथ ही जो राज्य स्तर पर निगरानी व्यवस्था है उसको मजबूत करने पर चर्चा की जाएगी। आपको आप बता दें कि सरकार जो है लगातार इस मामले को लेकर अलर्ट है और कुछ दिन पहले ही जो है स्वास्थ्य मंत्रालय ने कफ सिरप पीने को लेकर तमाम राज्यों को एडवाइजरी जारी की थी। तो उसके बावजूद भी जो है सरकार कई तरह के कदम उठा रही है और ये माना जा रहा है कि इस बैठक के बाद कई अहम चीजें जो है निकल कर सामने आएंगी। और इस बैठक में ये भी यकीन लिया जाएगा कि दवाओं के जो सैंपल लिए जा रहे हैं, जो जांच लिए जा रहे हैं, उसकी क्या स्थिति है, जो तमाम जगहों पे दवा कंपनियों के उत्पादन है वहां पर किस प्रकार की कार्रवाई की जा रही है, किस प्रकार की निगरानी की जा रही है। तो इन तमाम मसलों को लेकर जो है एक बड़ी बैठक है और ये साफ तौर पर इशारा कर रही है कि अब जो मामले सामने आए हैं उसमें अब किसी प्रकार की लापरवाही केंद्र सरकार बरतने को तैयार नहीं है। और ये माना जा रहा है कि बैठक के बाद केंद्र सरकार कफ सिरप और बिक्री को लेकर नए दिशा निर्देश जारी कर सकती है ताकि भविष्य में ऐसी घटनाएं न हो सके। जी पल्लव, एक सवाल और है। देखिए, अभी जो हाल में सेंटर की तरफ से जो गाइडलाइन आई उस गाइडलाइन में लिखा गया था कि गुणवत्तापूर्ण और अच्छी क्वालिटी के दवाओं का ही इस्तेमाल करें। मेरा सवाल आपसे यह है कि फिर ये गुणवत्ताहीन दवाइयों को लाइसेंस किसने दिया? कैसे इनको दवाई बनाने ये बना रही हैं और इन्हें रोका नहीं जा रहा है? अब गाइडलाइन में आ रहा है कि अच्छी क्वालिटी की दवाएं इस्तेमाल करें। देखिए, जो केंद्र सरकार है, आप समझिए, केंद्र सरकार जो है लगातार इस प्रकार के जब भी कोई मामले आते हैं तो उसको लेकर लगातार वो इस प्रकार की एडवाइजरी जारी करती है। दवाओं की गुणवत्तापूर्ण को लेकर जो भी लाइसेंस मिलता है उसे केंद्र सरकार के अलावा राज्य सरकार दोनों मिलकर जारी करते हैं, क्योंकि तमाम दवाओं जो दवाएं होती हैं उसकी कंपनियां जो है प्लांट जो होते हैं वो राज्यों में होते हैं।
ऐसे में कई बार कुछ जो बैचेस होते हैं उसमें इस प्रकार के मामले सामने आते हैं और केंद्र सरकार राज्य सरकार के साथ मिलकर हर महीने जो है उन तमाम दवाओं की उस पर्टिकुलर बैच की सूची जारी करती है। तो ऐसे में ये जो एडवाइजरी है उसी को लेकर है और उसी को लेकर बार बार ये लोगों को, डॉक्टरों से लेकर आम लोगों को चिताया जाता है कि गुणवत्ता के साथ समझौता न हो। तो जाहिर तौर पे ये जो मामले सामने आए हैं दवा गुणवत्ता को लेकर, इसमें लापरवाही हुई है और जाहिर तौर पे जो राज्य सरकारें हों या फिर जो ड्रग कंट्रोलर हैं उनमें कहीं ऐसी चूक हुई है जिसके बाद जो कफ सिरप के मामले सामने आए हैं इसमें गुणवत्ता को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि इसमें कई जगहों पे जो है हानिकारक केमिकल मिले हुए हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका पल्लव, अपडेट लेता रहूंगा मैं आपसे। पल्लव इस वक्त मेरे सहयोगी इस बड़ी खबर पर दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हुए थे, बता रहे थे कि आज ये एक बड़ी बैठक शाम को 4 बजे बुलाई गई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से। बैठक में जो ड्रग कंट्रोलर हैं और जो स्वास्थ्य सचिव हैं उन्हें बुलाया गया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। 4 बजे बैठक बुलाई गई है। उधर छिंदवाड़ा से बड़ी खबर है, कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले के बाद पुलिस ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया है। बीएमओ डॉक्टर अंकित सहलाम की शिकायत पर यह कार्रवाई की गई है। बीएनएस की धारा 276 यानी औषधियों में मिलावट, दवाई में मिलावट, इसमें 1 साल की सजा है। इसके अलावा बीएनएस की धारा 105(3) यानी इसमें 10 साल की सजा है। ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 की धारा 27A और 26 सजा 10 साल से लेकर आजीवन कारावास तक की इसमें सजा है, तो उम्र कैद तक की सजा है। और इस वक्त निहारिका और शाश्वत मेरे 2 सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, लगातार इस खबर पर बने हुए हैं। धाराएं तो निहारिका लगाई हैं, बड़ी लगाई हैं, न्यूनतम 1 साल से लेकर उम्र कैद तक की सजा इन धाराओं में है। लेकिन सवाल यही है कि फिलहाल अभी हैं कहां प्रवीण सोनी? कोर्ट में पेश आज होंगे या सोमवार का इंतजार करना होगा? बिल्कुल आसिफ, देखिए आप जैसा कि कह रहे हैं धाराएं काफ़ी बड़ी है और उन धाराओं के ऊपर जो चलते हुए जो कार्रवाई है वो की जा रही है। अगर हम बात करें तो बीएनएस अधिनियम की धारा 276, बीएनएस अधिनियम की धारा 105 और ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 की धारा 27A के तहत ये कार्रवाई की गई है। कल जब बीएमओ अंकित ने ये मामले में शिकायत की थी, उसके बाद देर रात एफआईआर दर्ज की गई और एफआईआर के माध्यम से एसपी की स्पेशल टीम ने छिंदवाड़ा से जो डॉक्टर है, कथित आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी, उन्हें गिरफ्तार किया है। लेकिन गिरफ्तारी के बाद से प्रवीण सोनी कहां है ये कहना बेहद मुश्किल है, क्योंकि जिस तरह से मेरे सहयोगी शाश्वत भी थोड़ी देर पहले बता रहे थे, एसपी से उनकी बात हुई थी और एसपी से जब बात हुई तो उन्होंने ये कहा था कि अभी ये बताना मुश्किल है कि डॉक्टर प्रवीण सोनी को कहां रखा गया है, क्योंकि डॉक्टर प्रवीण सोनी की जान को खतरा बताया जा रहा है। और खतरा जो है वो परिजनों से है, क्योंकि परिजन बेहद गुस्से में है। वो सारे ही परिजन डॉक्टर को ढूंढ रहे थे, क्योंकि सभी ने अपने बच्चों को भी खोया है। और देखिए ये वो लिस्ट सामने आई थी जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है या जिनका इलाज अभी जारी है। लेकिन ऐसे कई पेरेंट्स होंगे जिनके बच्चों को ये डॉक्टर ने ये दवाई प्रिस्क्राइब की होगी। ऐसे में भगवान ने उन्हें बचाया है, किसी तरह की अनहोनी नहीं हुई उनके साथ, लेकिन पेरेंट्स में वो गुस्सा होगा और इसी के चलते पेरेंट्स भी वो अब डॉक्टर को ढूंढ रहे हैं। यही कारण है कि एसपी का कहना है कि अभी हम लोग ये नहीं बता सकते कि जो डॉक्टर है उसे कहाँ रखा है। जैसे कि आप कह रहे हैं कोर्ट में आज पेशी होगी या नहीं, ये असमंजस की स्थिति बनी हुई है और हमने भी लगातार उस पर नजरें बनाई हुई है, क्योंकि अगर आज कोर्ट में पेशी होती है तो उसके लिए एक स्पेशल बेंच बिठानी पड़ेगी और उसके लिए भी ये मामला सामने इसलिए आएगा क्योंकि अगर स्पेशल बेंच बैठती है संडे के दिन तो आज जाकर कोर्ट में पेशी होगी, अदरवाइज अन्यथा हम लोगों को कल तक का इंतजार करना होगा और सोमवार को जाकर फिर डॉक्टर की पेशी होगी। फिर वो जुडिशियल रिमांड पर जाते हैं, पुलिस रिमांड पर, ये भी देखने वाली बात होगी। लेकिन जैसे कि आप कह रहे हैं डॉक्टर है कहाँ, ये कहना बेहद मुश्किल है, क्योंकि जब से वो गिरफ्तार हुए हैं तब से ये स्थिति असमंजस की बनी हुई है। देखिए पहले ये बताया जा रहा था कि परासिया में उनकी कहीं ना कहीं लोकेशन मिल रही है, पुलिस परासिया में भी थी, लेकिन फिर गिरफ्तारी छिंदवाड़ा से हुई, वो भी देर रात, जब डॉक्टर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था। क्योंकि जब हम लोग भी कल उनके क्लिनिक पहुंचे थे तो क्लिनिक पे जो नर्सेस थी वो कह रही थी कि डॉक्टर अस्पताल में है, अस्पताल में पहुंच रहे हैं, तो वो कह रहे हैं वो क्लिनिक पर है, ना घर पर है, ना क्लिनिक पर है, ना अस्पताल में है, ना परासिया में है। लेकिन आखिरकार जब पुलिस उनके ऊपर नकेल कसी, जब पुलिस ने पूरे मामला अपने हाथों में लिया, एक्शन लिया, तो उसके बाद ये मामला जो है खुलकर सामने आया और एसपी की स्पेशल टीम ने जाकर
जो कथित आरोपी डॉक्टर है उसे गिरफ्तार भी किया। लेकिन देखिए अब जो पेरेंट्स है उनमें भी गुस्सा है। कुछ ही देर पहले मेरी जब पेरेंट्स से बात हुई तो उनमें वो जो गुस्सा है वो बरकरार है। उनका ये कहना था कि जो दिव्यांश जो बच्चा है जिसका लिस्ट में नाम भी नहीं है, उसके पेरेंट्स और साथ ही में अन्य पेरेंट्स जो है जो परासिया थाने पर जाकर डॉक्टर के खिलाफ FIR दर्ज करवा सकते हैं। ऐसे में ये भी एक देखने वाली बात होगी, क्योंकि पेरेंट्स का गुस्सा है। अब उन्हें डॉक्टर तो नहीं मिल रहे, लेकिन उनका ये कहना है कि हमें हमारे बच्चों के लिए न्याय चाहिए। एक माँ की जो गोद सुनी हुई है वो माँ चाहेगी कि किसी और बच्चे की गोद इस तरह से सुनी ना हो, इसीलिए वे लोग भी इसमें एक्शन जाहिर बात है, ये एक बड़ा अभी तक एंगल वे दिया लोग निहारिका ये आपने, कार्रवाई की मांग कर क्योंकि रहे थे कि इसमें जो डॉक्टर की परिजन है गिरफ्तारी अगर वो चाहें तो गैर इरादतन हत्या की शिकायत वो थाने में जाकर कर सकते हैं, और क्योंकि उनका बच्चा गया है ऐसे में बहुत मजबूत ग्राउंड उनकी शिकायत पर तैयार होता है। मैं आपके पास लौटूंगा निहारिका। शाश्वत मेरे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शाश्वत, क्या अपडेट लेकर आए हैं आप? देखिए आसिफ, इस समय बता दूं मैं इस समय पुलिस कंट्रोल रूम में हूं। तकरीबन आधे घंटे के बाद पुलिस कप्तान जो है यहाँ कंट्रोल रूम आने वाले हैं, और देखें आप यहाँ पे पुलिस कप्तान यहाँ पे बताएंगे कल की कार्रवाई कैसे हुई, प्रवीण सोनी को कैसे गिरफ्तार यहाँ पे किया गया है, अब आगे क्या कार्रवाई हो सकती है, कब तक छिंदवाड़ा पुलिस जो है जो तमिलनाडु के लिए कब रवाना होगी, कब प्रवीण सोनी को कोर्ट में पेश किया जाएगा, और सबसे बड़ा सवाल अभी यह है कि प्रवीण सोनी इस वक्त कहाँ है, पुलिस ने उन्हें कहाँ रखा है। तो इस समय मैं कंट्रोल रूम में मौजूद हूँ, और थोड़ी देर में जो है जो बताया गया है कि पुलिस कप्तान जो है थोड़ी देर में पुलिस कंट्रोल रूम में आएंगे, जहां वो मीडिया को ब्रीफ करेंगे और आगे की कार्रवाई और जो कल रात जो कार्रवाई और जो पुलिस ने अभी तक जो कार्रवाई की है कहीं ना कहीं उसके बारे में भी बताया जाएगा। और अभी थोड़ी देर बाद जो है पुलिस कप्तान यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस लेने वाले हैं। लेकिन शाश्वत, अभी तो आपके पीछे पूरा पूरा सूना दिखाई दे रहा है, कोई हलचल दिखाई नहीं दे रही। देखिए मैं अगर आपको इस तरफ दिखाऊं, इस तरफ अगर दिखाया जाए, देखिए इस तरफ देखिए आप मीडिया का जमावड़ा लग चुका है, और आप ये देखें इस तरफ अगर पुलिस कंट्रोल रूम है, ये देखें आप इस तरफ, और आप देखिए मीडिया का जमावड़ा लग चुका है। थोड़ी देर में जो है पुलिस कप्तान यहाँ पे आने वाले हैं। देखिए मामले को बहुत ज्यादा, क्योंकि हाई प्रोफाइल मामला है, कई बच्चों की मौतें हुई हैं, इसलिए पुलिस भी यहाँ पे जो है काफी हद तक लोग यहाँ पे ट्रीट कर रही है। और आप देखें कि काफी कुछ यहाँ पे देखिए आपको पुलिस के जवान यहाँ पे नहीं दिखाई देंगे, सिर्फ मीडिया का यहाँ पे जमावड़ा आपको दिखाई देगा। तो आप देखिए ये पुलिस नियंत्रण कक्ष है। निहारिका है मेरे साथ, लेकिन मैं आप दोनों के पास आऊंगा, उससे पहले